नमस्कार, मैं हिमांशु दीक्षित आपका अपने चैनल आयुर्वेद खोलने वाले को भेज में स्वागत करता हूं। आयुर्वेद से रूबरू होने की श्रेणी में आजकल हमारा विषय वो है खांसी। तो आज हम जानेंगे कि खांसी क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, खांसियों में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या इसके घरेलू उपचार है और क्या इसमें दवाइयाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं खांसी क्या होती है। तो खांसी आमतौर पर एक प्रक्रिया है जो आपके गले को बलगम एवं भारी परेशानी से साफ करती है। सामान्यतः हम सभी कभी न कभी खांसते हैं, ज्यादा गंभीर विषय नहीं होता है। और हम जानेंगे खांसी जो है सामान्य भाषा में कितने प्रकार की होती है। सामान्य भाषा में खांसी दो प्रकार की होती है। पहली होती है सूखी खांसी, दूसरी होती है गीली खांसी। तो सूखी खांसी क्या होती है? सूखी खांसी होती है जिसमें आपको खांसते समय कफ नहीं निकलता है। जैसे मानिए आपको मिर्ची के पाउडर की भाप लग गई, आप धूल धक्कड़ कहीं है उसमें आप चले गए तो उससे परेशानी हो गई तो आपको आ गई। अगर आप सिगरेट वगैरह पीते हैं तो उससे हो गई, और ये ज्यादा गंभीर बात नहीं है। दूसरी चीज होती है आपकी गीली खांसी। गीली खांसी जो होती है ये इसमें आपको खांसते समय कफ निकलता है। ये सामान्यतः जब आपको जुकाम हो, मौसम बदल रहा हो, आपको फ्लू हो तब होती है। और ये जो है आपके एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं या फिर आप जो है घरेलू नुस्खे अपना लेते हैं तो भी ये चली जाती है। हम कहें कि आयुर्वेद के अनुसार खांसी कितने प्रकार की होती है। आयुर्वेद के अनुसार खांसी 5 प्रकार की होती है, जिसमें पहला प्रकार होता है वातज खांसी। वातज खांसी में आपका कफ सूख जाता है, जिसके कारण आपको बार बार खांसी आती है ताकि आपका जो कफ है वो निकल सके। इस कारणवश आपके जो पसलियों में और आपके सिर में दर्द बन जाता है। अब दूसरी खांसी होती है आपकी पित्तज खांसी। इसमें आपको खांसते समय कफ निकलता है जो कि कड़वा पीला होता है। इसमें जो है आपके बार बार खांसी आने से और कफ निकलने से आपके शरीर में काफी दिक्कत आने लगती है, जिसके कारण कि आपके पेट में जलन और गले में जलन हो जाती है। तीसरी खांसी होती है कपच खांसी। इसमें आपको बहुत कफ निकलता है खांसते समय, इतना कफ निकलता है कि आपका गला बार बार भर जाता है और आप आसानी से कफ निकाल सकते हैं। इस खांसी के कारण आपका जो है मुंह का स्वाद बिगड़ जाता है, आपको चीजें कड़वी लगती हैं, आपको भूख नहीं लगती है और आपको आलस आने लगता है। चौथी खांसी जो होती है वो होती है छतज खांसी। ये जो है आपकी वातज, पित्तज, कफज तीनों खांसियों का मिश्रण होती है और तीनों से खतरनाक होती है। अधिक बोझ का काम करना, अधिक चलना, ये और इस खांसी के कारण है। इस खांसी में क्या होता है, शुरुआत में आपको सूखी खांसी आती है, धीरे धीरे करके आपके गले में घाव बन जाता है, जिस फिर आपके जो है खांसी में जो है बलगम के साथ में कफ आने लगता है। तो 5वीं खांसी होती है छतज खांसी। ये सबसे गंभीर खांसी होती है। आपका जो गलत खान पान, घृणा, शोक आदि के कारण आपके शरीर की जो जठराग्नि होती है वो बंद पड़ जाती है, जिसके कारण की ये खांसी बनती है। आपका जो टीबी होता है वो इसी खांसी का एक प्रकार होता है। अब हम जानते हैं खांसी में क्या खाना चाहिए। तो खांसी में हमको मीठा खाना चाहिए, जैसे कि पुराना गुड़, ठीक है। आपको चाय पीनी चाहिए मसाले वाली, आपको सूप पीना चाहिए। अब आपको क्या नहीं खाना चाहिए, तो आपको ठंडी चीजें नहीं खानी चाहिए, आपको कोल्ड ड्रिंक वगैरह का सेवन नहीं करना चाहिए, आपको चिकनाहट वाली चीजें नहीं खानी चाहिए, आपको ज्यादा मसालेदार चीजें नहीं खानी चाहिए, आपको मिठाई नहीं खानी चाहिए। अब हम जानते हैं कि खांसी के लिए क्या घरेलू उपचार कर सकते हैं। खांसी का सबसे पहला घरेलू उपचार तो ये है कि हल्दी वाला दूध, जो आपको जो दादी नानी वाले नुस्खे हैं, बहुत पुराना नुस्खा है, ये सभी जानते हैं। आप दूध में हल्दी जो है मिला के पीजिए, आपको खांसी में आराम मिलेगी। दूसरा जो आपका नुस्खा है वो ये है कि आप अदरक में नमक लगा लीजिए। अदरक के आप पीस करिए, उसमें आप नमक लगा लीजिए, उसको आप सेवन करिए, आपको जो है खांसी में बहुत आराम मिलेगा। अगर आपको बलगम वाली खांसी आ रही, बहुत ज्यादा आपको बलगम निकल रहा है, तो आप क्या करिए, काली मिर्च लीजिए, उसको आप घी के साथ मिलाइए और आप उसका सेवन करिए, आपको तुरंत और बढ़िया आराम मिलेगा। उसके बाद आता है आपका गाजर का जूस। जी हाँ, सुनने में आपको पता लग रहा होगा, लेकिन ये बहुत ही कारगर इलाज है। आप गाजर का जूस लीजिए, लेकिन उसमें बर्फ नहीं मिलाइए। आप जो है अनार का जूस भी पी सकते हैं, लेकिन वो भी बिना बर्फ डाला। आप एक और काम कर सकते हैं, आप लहसुन लीजिए, लहसुन को आप जो है घी में उबालिए और उसको गरम गरम खा लीजिए। इसका स्वाद जरूर आपको बुरा लगेगा, पर रोग को बहुत जल्दी ये काटता है। अब हम जानते हैं कि इसके लिए हम क्या आयुर्वेदिक दवाइयां ले सकते हैं। तो हम इसके लिए जो है, अगर आपको सूखी खांसी है तो आप शीतोपलादी चूर्ण को शहद के साथ ले सकते हैं दिन में 2 बार। और आपका होता है कासामृत सिरप, इसको आप जो है 2 ढक्कन दिन में 2 बार
गर्म पानी के साथ मिला के ले सकते हैं। अगर आपको गीली खांसी है तो आप अदरक लहसुन को लीजिए, आप उसको जो है शहद के साथ ले सकते हैं, लेकिन उसमें शहद को हल्का सा गर्म कर लें तो आपको ज़्यादा अच्छा फायदा मिलेगा। उसके बाद आपका आता है गुलमन प्रसादी काढ़ा। ये जो है आपका बहुत अच्छा और कारगर दवाई है खांसी के लिए। इसको आप 2-2 ढक्कन गर्म पानी में डाल के पीजिए, आपको तुरंत और अच्छा आराम मिलेगा। अब हम सबसे अंत में जानते हैं कि खांसी खतरनाक कब होती है। तो खांसी खतरनाक जब होती है जब आप इसका इलाज करा रहे होते हैं। आप इसके लिए या तो चाहे अपने खुद से दवाई ले रहे हो या आप किसी के जानकार से दवाई ले रहे हो, लेकिन फिर भी लंबे समय तक चल रही है तो इसको हल्के में नहीं लेना चाहिए। इसको अच्छे डॉक्टर के पास जाएं, दिखाएं और इसका इलाज कराएं, क्योंकि ज़्यादा लंबे समय तक चलने वाली खांसी और गंभीर रूप ले लेती है। दूसरी आती है जब आप खांसते हैं तो आपको खांसते में खून निकलता है। ये बहुत ही गंभीर विषय, इसको हल्के में ना लें। अगर आपको खांसते में खून निकलता है तो डॉक्टर के पास जाएं, इसकी जांच कराएं और इसका सही इलाज करें। तीसरा जब है जब आप खांसते हैं तो आपके शरीर में आपको जैसे पसलियों में, आपको फेफड़ों में बहुत परेशानी हो खांसने के बाद में, और काफी समय तक लंबा इफेक्ट रहे खांसने के बाद, तो ये भी बहुत चिंता का विषय है। इसको भी आप डॉक्टर के पास जाइए और दिखाइए, इसका इलाज कराइए। एक प्रमुख बात, दवाई कोई भी हो अपनी जानकारी से नहीं लें, किसी जानकार को दिखाएं और उससे परामर्श लें, तब दवाई का सेवन करें। तो आपको ये जानकारी आज की हमारी कैसी लगे जरूर बताएं और हमें सुझाव दें। धन्यवाद।